इसलिए हमारी कोशिश होती है हम किसी शेल्टर में रह के इसका शूट करें। लेकिन आप देख सकते हैं इसकी है तो मतलब ये एवलांच का जो है उसमें इतना ज़्यादा, इसमें इतनी ज़्यादा इंटेंसिटी नहीं थी, शिद्दत नहीं थी, जिसकी वजह से हम दोबारा वापस बाहर आए। और ये आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त और एक अजीब सा वो होता है। इस वक्त जब बचपन में जब हम थे तो ग्लेशियर आए तो हम भाग भाग के जो है घरों के अंदर घुस जाया करते थे। चले दोस्तों, हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल बटन ज़रूर दबाइएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ दोबारा हम